से कहूँगा कि ज़रूर परचेज़ करें सीबीएसई के लिए, बहुत अच्छी बुक है। देखिए काफ़ी अच्छी लुक है, फ्लिपकार्ट से मैंने ऑर्डर करवाए हैं और काफ़ी इसकी पेज भी अच्छी है। देखिए दोस्तों 35 सैम्पल पेपर हैं, जिनमें से 10 साइंस, 10 मैथ के हैं और 5 सोशल साइंस और 5 इंग्लिश और 5 हिंदी के हैं। काफ़ी अच्छी है और यहाँ पे टॉपर्स की टिप्स दी गई है। और ज़रूर कहूँगा सॉल्व करने के लिए, आप क्लास 10 में हैं तो ज़रूर परचेज़ करें 2019 के लिए, एग्ज़ाम बोर्ड के लिए, क्लास 10 बोर्ड के लिए। काफ़ी अच्छी है, आप देख सकते हैं लुकिंग इसकी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद एक बार फिर से।